फिर स्लो होती चली जाएगी। ओवरऑल अगर हम देखें शॉर्ट मॉडल का मेरा कैसा फर्स्ट एक्सप्रेशन रहा यार, बहुत ही बढ़िया है। लाउडनेस भी ज़्यादा नहीं है और कम भी नहीं है, एकदम बढ़िया आपको आवाज़ देगा, बिल्कुल मस्त। जो आपको आवाज़ चाहिए शॉर्ट मॉडल में वो आवाज़ आपको इसमें मिलने वाली है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी इसमें, मज़ा आएगा एकदम। और एक और बात बता दो, ये इलीगल है या नहीं, तो ये आपका इलीगल है, इसका कोई भी लीगल नहीं है। अगर आप सोचते हैं कि ये लीगल है या फिर इसको आप लगा के चला सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।